सोचो, एक जंगल अचानक 5 लाख तितलियों से भर जाए तो? यही हुआ केरल में। अरालम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को हाल ही में राज्य की पहली बटरफ्लाई सेंचुरी घोषित किया गया, क्योंकि कुछ ही दिन पहले यहाँ 5 लाख से ज्यादा तितलियां एक साथ माइग्रेट होकर आ बसी। जैसे तितलियों का सैलाब उतर आया हो। पूरा जंगल रंगों से भर गया। है ना दिलचस्प? कभी कभी नेचर के ये चमत्कार हमें हैरान कर देते हैं। और ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करें कृष्णाज यूनिवर्स।